दोस्तों अगर सैमसंग के मोबाइल फोन में कोई भी आवाज नहीं आ रहा, आप वॉल्यूम फुल कर रहे हैं तो भी कोई आवाज नहीं आ रहा, यानी कि आप YouTube पे वीडियोस देख रहे हैं तो आवाज सुनाई नहीं दे रहा, इनकमिंग कॉल के केस में आवाज नहीं आ रहा, रिंगटोन भी सुनाई नहीं दे रहा, इंस्टाग्राम रील्स देख रहे हो तो उसमें भी आवाज सुनाई नहीं दे रहा, यानी कि बिल्कुल साउंड म्यूट हो चुका है, तो कैसे इसको ठीक करना है और कैसे साउंड को वापस लाना है, कैसे आवाज को वापस लाना है अपने मोबाइल फोन में, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं सारे सेटिंग्स जो कि आपको चेक कर लेना है प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप ओपन करोगे। सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है और एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में आ जाना है। एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में आने के बाद हियरिंग एनहांसमेंट इस पे टैप करना है और यहाँ पर अगर म्यूट ऑल साउंड ये सेलेक्टेड है, ये ऑन किया हुआ है, तो इसको ऑफ कर देना है। इसको ऑफ करने के बाद बैक करना है और बैक करके आपको साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग इसमें आ जाना है। साउंड वाइब्रेशन सेटिंग में आने के बाद अगर ये वाइब्रेट या फिर म्यूट पे है तो साउंड पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद वॉल्यूम पे टैप करना है और यहाँ पे मेक श्योर कर लेना है कि सारे वॉल्यूम फुल है, रिंगटोन, मीडिया, नोटिफिकेशन और सिस्टम वॉल्यूम। इतना करने के बाद बैक करना है। उसके बाद क्या करना है, आपको मेक श्योर कर लेना है स्टेटस बार में जाके कि DND ऑन किया हुआ नहीं है। इस तरीके से अगर इस तरीके से ऑन है तो इसको यहाँ से इस तरीके से ऑफ कर देना है। या फिर आप इस सेटिंग को सर्च भी कर सकते हो। सेटिंग में जाके आप सिंपली डू नॉट डिस्टर्ब सर्च करोगे तो ये सेटिंग दिखाई देगा। अगर ये ऑन है तो इसको इस तरीके से ऑफ कर देना है। बाकी एक लास्ट और रामबान इलाज क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आप अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप ओपन कर लोगे, इस तरीके से सेटिंग ऐप ओपन करोगे और सेटिंग के सर्च में जाके सर्च करना है रीसेट ऑल सेटिंग। रीसेट ऑल सेटिंग ये दिखाई देगा। सैमसंग मोबाइल में ये ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ से सारे सेटिंग्स को रीसेट कर देना है। जैसे आप इस पे टैप करते हो रीसेट सेटिंग ये दिखाई देगा, बस इस पे टैप करना है। साउंड से रिलेटेड सारे सेटिंग्स रीसेट हो जाएंगे। मोबाइल में जितने सेटिंग्स किए होंगे वो सब कुछ रीसेट हो जाएगा।